जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये सरगोदा से हमारे पास गाड़ी आई है निसान नोट। ठीक है, तो इसमें इन्वर्टर के फॉल्ट से काफ़ी ज़्यादा गाड़ी वगैरह स्टार्ट नहीं हो रही थी, रिकवरी पे आई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी आपको रेडी करके चेक करवाते हैं, स्टार्ट करके इंजन के ऊपर और एचपी पे बैटरी पे चेक करवाते हैं। आए स्विच ऑन है, स्टार्ट है, अल्हम्दुलिल्लाह खड़ी की है, आइडल के ऊपर खड़ी है। ठीक है, एक्सीलेटर हम इसको देते हैं, इंजन की साउंड आ रहा है, आप साउंड बाहर। अब ये हमारी गाड़ी बिल्कुल ओके होगी है। तो ये सरगोदा से बड़े नामी ग्रामी बंदे हैं जिन्होंने इसके ऊपर वर्किंग की है। तो वर्किंग ऐसे की है, चलती गाड़ी को इन्होंने बिल्कुल ख़राब किया है। अलहमदिल्ला इन्वर्टर भी इनको ओके करके दिया, पुराना इनका गाड़ी भी स्टार्ट करके दिया।